Now next terminology is the next term. So this will be the third term. Is principal axis. Next terminology is principal axis. Principal axis is defined as the line joining pole and center of curvature is called principal axis. So what is principal axis? Principal axis is basically the line joining the pole and center of curvature. Kuch is tarah se. Pole or center of curvature ko jo line join kar rahi hai, this line, this particular line will be known as principal axis. Kuch is tarah se. This line is known as principal axis. Now, इस लाइन की खास बात क्या है? This line divides the mirror in two equal parts. This line divides the mirror in two equal parts. बिल्कुल बराबर हिस्सों में यह लाइन इस मिरर को डिवाइड करती है. फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो ए पी और पी बी ये दोनों पार्ट्स बिल्कुल इक्वल हैं, बिकॉज पी क्या है? पोल. और यहां पे जब आप देखेंगे तो अगेन ए पी और पी बी दोनों पार्ट्स बिल्कुल बराबर होंगे. सो दिस प्रिंसिपल एक्सिस इज डिवाइडिंग दिस मिरर इन टू इक्वल पार्ट्स. सो दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस. फोर्थ टर्मिनोलॉजी इज द फोर्थ टर्म इज radius of curvature. Fourth term is radius of curvature, and radius of curvature is defined as the radius of sphere of which the mirror is a part. Radius of curvature is defined as is the radius of sphere of which the mirror is a part. It means जिस sphere में से मैंने इस mirror को तोड़ा है, इस mirror को काट के निकाला है, that sphere will have some radius. अगर obviously बात है उसका कुछ center है तो उसका कुछ radius भी होगा. So that sphere will have some radius and that radius will be known as radius of curvature. For example, यहाँ पे आप देख सकते हैं. This is a convex lens, convex mirror. This mirror is completing this sphere. इस तरह से ये एक sphere में से निकाला गया है और इस sphere का radius is something like this. कुछ इस तरह से यह radius है sphere का and it is denoted by capital R. So the radius of this sphere is known as radius of curvature, or we can say what is the radius of curvature? It is basically the distance between pole and center of curvature. Kya ho sakta hai radius of curvature? It is basically the distance between pole and center of curvature. Because dekhiye, center of curvature is what? It's the center. It's the center of the sphere. Aur pole kya hai? Pole mirror ke upar lie kar raha hai. Pole is the midpoint of mirror. Hence, इन दोनों को जब मैं ज्वाइन करूंगा सो दे विल फॉर्म द रेडियस ओनली. वह स्फीयर का रेडियस ही बनाएंगे. दैट्स व्हाई वी विल से द रेडियस ऑफ कर्वेचर इज द डिस्टेंस बिटवीन पोल एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर. सिमिलरली यहां पे भी आप देख सकते हैं, दिस इज रेडियस आर एंड दिस
डिस्टेंस, दिस डिस्टेंस इज रेडियस ऑफ कर्वेचर, दिस इज आर. ओके, लेट मी राइट दिस. दिस इज अ कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स मिरर. And this is a concave mirror. These are two mirrors, concave mirror and convex mirror. So हम इस definition में और क्या लिख सकते हैं साथ में? For the definition of radius of curvature, we will say radius of curvature is the, it is also the distance between, distance between C and P, and it is denoted by capital R. So this is the definition of radius of curvature. So radius of curvature यह हो गया. So this is the radius of curvature. Now next terminology, the next terminology is very very important. It is focus. Next terminology is focus. सबसे पहले हम ये समझते हैं कि what is meant by focus. Focus का मतलब क्या है? जैसे कि आपके parents आपको कहते हैं कि अपनी पढ़ाई पे focus कीजिए, अपने काम पे focus कीजिए, focus on your studies, focus on your test, focus on your sports, इस तरह से जो बोला जाता है. So what does they mean? इसका क्या मतलब है? अगर आपके parents कह रहे हैं कि पढ़ाई पे focus कीजिए, मतलब आप पढ़ाई कीजिए, मतलब आप जो इधर उधर घूम के या गेम्स खेल के जो एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, उस एनर्जी वेस्ट करने की जगह आप वह एनर्जी को पढ़ाई में लगाइए. इट सिंपली मीन दैट कि आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, उसकी जगह उसी समय में उसी एनर्जी से आप पढ़ाई कर लीजिए. सो इट मीन्स जब आपको कहा जाता है कि फोकस ऑन योर स्टडीज, इट मीन्स आपको कहा जा रहा है कि कॉन्सेंट्रेट योर एनर्जी और फोकस ऑन योर एनर्जी ऑन स्टडीज. फोकस योर एनर्जी ऑन स्टडीज, आप अपनी एनर्जी को पढ़ाई के ऊपर फोकस कीजिए, पढ़ाई की तरफ मोड़ दीजिए. सो दिस इज द बेसिक डेफिनेशन ऑफ फोकस. उसी तरह से इस मिरर के लिए फोकस क्या होना चाहिए? देखिए मिरर क्या कर रहा है, मिरर लाइट की एनर्जी को रिफ्लेक्ट करता है. जो भी लाइट एनर्जी इस मिरर के ऊपर गिरती है वह उसे अलग अलग डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट करता है, डिपेंडिंग ऑन द लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन. लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को फॉलो करते हुए ही रिफ्लेक्शन होगा. सो फोकस का यह मतलब है कि अगर ये मिरर, इन दिस मिरर, अगर मैं किसी तरह से लाइट एनर्जी इस पे डालूं और ये लाइट एनर्जी को किसी एक जगह पे भेज दे, एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट कर दे, देन आई विल से This mirror is basically focusing the light energy. अगर मैं इस मिरर के ऊपर लाइट एनर्जी डालता हूं और अगर ये वो सभी लाइट एनर्जी को एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट कर देता है, then I will say this mirror is focusing that light energy. So हम फोकस के डेफिनेशन कैसे लिखेंगे? फोकस की डेफिनेशन होगी, इट इज अ पॉइंट ऑन विच लाइट एनर्जी गेट्स कॉन्सेंट्रेटेड और अपीयर टू गेट कॉन्सेंट्रेटेड और अपीयर टू गेट कॉन्सेंट्रेटेड After reflection from curved mirror. Focus एक वह point है, focus एक ऐसा point है, एक वह point है जहां पे light की energy concentrate हो जाती है, जहां पे light की energy पूरी तरह से फोकस हो जाती है, एक जगह पे, एक पॉइंट पे आके गिरती है, इस तरह से बिखरती नहीं. ठीक है, बिखरती नहीं है, इट्स लाइक कि वो कॉन्सेंट्रेट होके एक पॉइंट पे आके गिरती है.
So that point will be known as focus, and it is denoted by capital F. हम focus को capital F से denote करते हैं. Let us take the example. अगर यह एक concave mirror है, so concave mirror की एक खासियत होती है, concave mirror की खासियत यह होती है कि अगर मैं इसके ऊपर light rays बिल्कुल parallelly strike कराऊं, इस तरह से parallelly अगर इस पे light rays strike कराई जाए, then this mirror will concentrate all these parallel light rays on a single point. इस तरह से यह सभी parallel light rays को एक single point पे focus कर देगा, concentrate कर देगा. और जिस point पे यह सभी light rays को concentrate करेगा, we will call this point as focus. इस point को हम focus कहेंगे. अभी हमने लिखा कि यह वो point है जहां पे light energy concentrate होती है, या फिर अपीयर होती है कि कॉन्सेंट्रेट हो रही है. सबसे पहले देखिए कॉन्सेंट्रेट कहां हो रही है. लाइट रे इस तरह से स्ट्राइक करती है, इस कॉनकेव मिरर की एक खासियत है कि जब लाइट रे पैरेलली स्ट्राइक करती है तो ये सभी लाइट रे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आके मिल जाती लाइक दिस, इस तरह से ऐसा. और यह जो पॉइंट है, दिस पॉइंट लाइज ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस. इसको भी हम लिख लेते हैं, इट लाइज ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस. यह पॉइंट प्रिंसिपल एक्सिस पे लाए करता है. खास बात यह कि यह जो पॉइंट हमें मिला है, ऐसा नहीं है कि मैंने अभी लाइट रे इस पे इस तरह से पैरेलली कॉनकेव मिरर पे डाली और ये यहां पे मीट हो गई तो मुझे फोकस मिल गया. अब अगर मैं वापस से लाइट डालूंगा तो ऐसा नहीं है कि यह पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा. यह पॉइंट कहीं पर भी शिफ्ट नहीं होगा. This point will not shift anywhere. ये point वहीं पे रहेगा. खास बात, this point is an imaginary point. जैसा कि pole एक imaginary point है, the center of curvature एक imaginary point है. आप जब mirror को हाथ में लेते हैं तो आपको कोई उसका center of curvature दिखाई थोड़ी देता है, आपको कोई उसका pole दिखाई थोड़ी देता है, उसी तरह से आपको उसका focus भी दिखाई नहीं देता. Okay? So these points are imaginary points. So फोकस एक वह पॉइंट है जहां पे एनर्जी कॉन्सेंट्रेट होती है या फिर अपीयर होती है, ऐसा दिखता है, ऐसा लगता है कि वहां कॉन्सेंट्रेट हो रही. जैसे कॉनकेव मिरर में क्या खासियत है कि लाइट रेज जब पैरेलली इसे स्ट्राइक करेंगी तो ये यहां पे आके मीट हो जाएंगी. ये जो मीटिंग हो रही है ये भी फॉलोइंग द लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन ही हो रही है. इसे हम समझेंगे जब हम इमेज फॉर्मेशन के बारे में सीखेंगे. फॉर टाइम बीइंग जस्ट मान लीजिए. नाउ इफ आई से अपीयर होना, मतलब जब इस तरह के एक लाइक दिस, इस तरह के कॉन्वेक्स मिरर में लाइट रेस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलली स्ट्राइक करती हैं लाइक दिस ऐसा. सो दीज लाइट रेस अपीयर टू गेट कॉन्सेंट्रेटेड ऑन अ सिंगल पॉइंट. ऐसा दिखाई देता है, ऐसा प्रतीत होता है कि ये सभी लाइट रेस एक पॉइंट पे आके मिल रही हैं और उस पॉइंट को हम फोकस कह देते हैं. लेकिन एक्चुअल में लाइट रेस कभी भी मीट नहीं करती. यह लाइट रेज इस तरह से ऐसी मूव कर जाती है लाइक दिस इस तरह से ये लाइट रेज मूव कर जाती है. क्या होता है, कॉन्वेक्स मिरर में जब लाइट रेज आप डालेंगे तो ऐसी बिखर जाती है, लाइट रेज दूर दूर चली जाती है. और यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे आप जब इस कॉनकेव मिरर में लाइट रेज डाल रहे हैं सो दिस लाइट रेज आर गेटिंग फोकस्ड ऑन अ सिंगल पॉइंट. यहां पे सिर्फ अपीयर हो रहा है, ऐसा व्यतीत हो रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि लाइट रे मीट कर रही है और यहां पे एक्चुअल में मीट कर रही है. यहां पे तो बिखर गई, यहां पे मीट करती है. और इस रीजन से हम कहते हैं कि जो ये कॉनकेव मिरर है, ये कॉनकेव मिरर की खासियत क्या है, इसके प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो लाइट रेज आती हैं इनको ये कॉन्सेंट्रेट कर देता है सिंगल पॉइंट पे. या फिर हम कहें दिस मिरर डाइवर्जेस द लाइट रेज फॉलिंग ऑन इट, द लाइट रेज विच आर पैरेलल टू इट डाइवर्जेस द लाइट रेज. हेंस हम कहते हैं कि दिस कॉनकेव मिरर इज अ डाइवर्जिंग मिरर. इस कॉनकेव मिरर को हम डाइवर्जिंग मिरर के नाम से भी जानते हैं. डाइवर्जिंग मतलब एक जगह पे, सॉरी कॉन्वर्जिंग मिरर. इट कॉन्वर्जेस द लाइट रेस. कॉन्वर्जेस मतलब एक जगह पे ला देना, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे डायरेक्ट कर देना.
सो दिस इज अ कॉन्वर्जिंग मिरर. और अगर वहीं हम एक कॉन्वेक्स लेंस को देखें, कॉन्वेक्स मिरर को देखें, सो कॉन्वेक्स मिरर में देखिए लाइट रेज टकरा के इधर उधर चली गई. सो इट मींस दिस मिरर इज बेसिकली अ डाइवर्जिंग मिरर. यह मिरर डाइवर्जिंग है बिकॉज ये लाइट रेस को डाइवर्ज कर देता है, मतलब बिखेर देता है, अलग अलग डायरेक्शंस में बिखेर देता है. इसीलिए हम कहेंगे दिस इज अ डाइवर्जिंग मिरर. और जैसा हमने फोकस टर्म डिफाइन किया उसी तरह से हम डिफाइन करते हैं एक और टर्म, दैट इज फोकल लेंथ. दिस फोकल लेंथ इज डिनोटेड बाय स्मॉल एफ. इस तरह से स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं. और इसकी डेफिनेशन होती है इट इज द डिस्टेंस बिटवीन, इट इज द डिस्टेंस बिटवीन फोकस एफ एंड पोल. फोकल लेंथ को हम डिफाइन करते हैं इट इज द डिस्टेंस बिटवीन फोकस एंड पोल. इट मींस इट इज द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू. यह एफ फोकस यहां पे है, पोल यहां पे है, इनके बीच का जो दूरी है दैट इज फोकस फोकल लेंथ. उसी तरह से यहां पे भी आप डिफाइन कर सकते हैं दिस इज एफ, दिस डिस्टेंस इज फोकल लेंथ एफ. सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां पे है. ओके नाउ नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी, नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी इज एपर्चर. एपर्चर व्हाट इज एपर्चर? एपर्चर इज बेसिकली लेंथ ऑफ मिरर. मिरर का लेंथ जो होता है दैट लेंथ इज नोन एज एपर्चर. फॉर एग्जाम्पल यहां पे दिस ए बी जो ये मिरर का लेंथ है, दिस लेंथ इज नोन एज एपर्चर. इसे हम एपर्चर कहते हैं, द लेंथ ऑफ मिरर. सो ब्रैकेट में हम इसे लिख देते हैं ए बी. ए बी डिस्टेंस ए बी इज नोन एज एपर्चर. ओके नाउ खास बात ये कि हम जो मिरर्स को पढ़ेंगे, हम जिन स्फेरिकल मिरर्स की बात करेंगे, उन स्फेरिकल मिरर्स में वी विल अज्यूम दैट ऑल द मिरर्स आर ऑफ स्मॉल अपर्चर. हम कौन से मिरर्स के बारे में पढ़ेंगे? ऐसे मिरर्स जिनका अपर्चर बहुत ज्यादा कम होता है, जो कि बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, मतलब इतने इतने बड़े बड़े नहीं, जस्ट इतने से छोटे वाले. सो वी विल गोइंग टू स्टडी फॉर दोज मिरर. ओके सो इसे नोट कर लीजिए, देन वी विल स्टार्ट रूल्स ऑफ इमेज फॉर्मेशन. नाउ वी विल लर्न सम रूल्स ऑफ इमेज फॉर्मेशन. देखिए जैसे प्लेन मिरर में हमने पढ़ा था कि प्लेन मिरर फॉर्म्स अ वर्चुअल इमेज, इरेक्ट इमेज, इस चीज के बारे में डिस्कस किया था, इमेज ऑफ सेम साइज. ये जो इमेज हमने फॉर्म की थी प्लेन मिरर के, वह इमेज कुछ रूल्स के बेसिस पे की थी. रूल्स कैसा? जैसे कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन. लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन का फॉलो होना हर जगह आवश्यक है. अगर लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो नहीं हो रहा, इट मींस आपने कुछ मिस्टेक की है. बिकॉज लाइट का रिफ्लेक्शन जब भी होगा, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो फॉलो होना ही होना है. इवन लाइट के अलावा वेव्स होती है, एनर्जी होती है दूसरे तरह की, उनका भी सेम फिनोमेना है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन वहां पे भी फॉलो होता है. लेकिन प्लेन मिरर के लिए जो हमने लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ा था वह कोई बहुत ज्यादा कठिन नहीं था. उसमें कोई बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग की आवश्यकता नहीं थी, वो एक बार देखने में समझ में आ रहा था. लेकिन कर्व मिरर में क्या होता है? कर्व मिरर में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो फॉलो होता ही होता है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो होगा. लेकिन जब लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होता है तो किस तरह से रिफ्लेक्शन होता है, इस चीज को डिस्कस करना जरूरी है. इट्स बिकॉज आपको ये नहीं पता कि अगर एक कॉनकेव मिरर में या अगर एक कॉन्वेक्स मिरर में लाइट रे पैरेलली स्ट्राइक करेगी या फिर परपेंडिकुलरली स्ट्राइक करेगी या कोई एंगल पे स्ट्राइक करेगी, तो उस समय उसका रिफ्लेक्शन कैसा होगा, वो किन पॉइंट से पास होगी. हमारे पास खास तौर पे क्या पॉइंट्स हैं? वी हैव पोल, वी हैव फोकस, वी हैव सेंटर ऑफ कर्वेचर. इस तरह के तीन पॉइंट्स हमारे पास हैं. अगेन फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर तो इमेजिनरी है,
सो इसीलिए लाइट रे रिफ्लेक्शन के बाद किस तरह से कहाँ से पास होगी, कैसे उसका रिफ्लेक्शन होगा, इस चीज को जानने के लिए हमने कुछ बेसिक रूल्स बना दिए। देखिए जो रूल्स हमने बनाए वो कोई अलग नहीं है, दे आर बेस्ड ऑन लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन ओनली। लेट मी राइट दिस, रूल्स ऑफ इमेज फॉर्मेशन are based on law of reflection तो फॉलो होना जरूरी है, बिना लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के फॉलो हुए कोई भी रिफ्लेक्शन पॉसिबल नहीं है। सो लेट अस लर्न सम रूल्स। द वेरी फर्स्ट रूल इज दैट, द फर्स्ट रूल सेज light ray parallel to the principal axis, light ray parallel to the principal axis will pass or appear to pass from focus after reflection। यह रूल क्या कहता है? पहला रूल इस तरह से है that light ray parallel to the principal axis will pass or appear to pass from focus after reflection। जैसे कि अगर हमने इस तरह से एक कॉनकेव मिरर बनाया तो इस कॉनकेव मिरर में let's say this is a concave mirror, this is the principal axis, this is pole and this is center of curvature and this is focus। Now खास बात ये कि अभी हमने कहा था हम कैसे मिरर्स के बारे में पढ़ेंगे, हम ऐसे मिरर्स को समझेंगे, ऐसे मिरर्स का डिस्कशन करेंगे विच हैव वेरी स्मॉल अपर्चर, जिनका अपर्चर बहुत ज्यादा कम होता है। अगर मैं ऐसे मिरर्स को देखूं जिनका अपर्चर बहुत ज्यादा कम होता है, सो प्रैक्टिकली एक कॉमन एक फिनोमिना ऑब्जर्व किया गया, एंड दैट फिनोमिना इज दैट द मिरर विच हैव लेस अपर्चर will have a relation between focal length and radius of curvature। ऐसे mirrors जिनका aperture बहुत ज़्यादा कम होता है, if aperture is very much small than radius of curvature, then focal length will be r by 2। focal length क्या होती है? रेडियस ऑफ कर्वेचर डिवाइड बाय 2। मतलब मैंने मिरर इतना सा लिया, बिल्कुल छोटा सा, और उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बहुत बड़ा ले लिया, लगभग इतना बड़ा। फॉर एग्जाम्पल 5 सेंटीमीटर अपर्चर का मैंने एक मिरर लिया जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर हमने लेट से 100 सेंटीमीटर ले लिया। सो 100 सेंटीमीटर बहुत बड़ा रेडियस ऑफ कर्वेचर है। सो ऐसे मिरर के लिए खासियत यह होगी कि ऐसे मिरर्स में फोकस विल लाई एग्जैक्टली बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल। आई एम रिपीटिंग दिस, अगर मैं ऐसे मिरर्स की बात करूं जिनका अपर्चर बहुत ज्यादा कम है कंपेयर टू द रेडियस ऑफ कर्वेचर, देन फोकस विल लाई एग्जैक्टली इन मिड ऑफ सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल, पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के एग्जैक्टली बीच में फोकस लाई करेगा, जैसे कि यह मिरर। सो ये रूल कहता है कि अगर लाइट रेज इस तरह से पैरेलली आके इस मिरर को स्ट्राइक करती हैं लाइक दिस, देन दे विल पास फ्रॉम फोकस, दे विल पास फ्रॉम फोकस। वह लाइट रेस कहां से पास होंगी? वह लाइट रेस फोकस से पास होंगी आफ्टर रिफ्लेक्शन। दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस स्फेरिकल मिरर, ये इस मिरर की खासियत है, ये इस कॉनकेव मिरर की ये खासियत है
कि अगर आप इसमें पैरेलली लाइट रे स्ट्राइक करवाएंगे देन दे विल मीट एट फोकस, वह एक फोकस पे कॉन्सेंट्रेट हो जाएंगी रिफ्लेक्ट होने के बाद. ओके और अगर हम एक कॉन्वेक्स लेंस लेंगे, कॉन्वेक्स मिरर लेंगे समथिंग लाइक दिस, एंड लेट्स से दिस इज द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ दिस कॉन्वेक्स मिरर. इसका पोल यहां पे होगा, इसका फोकस समवेयर हेयर, एंड इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर कहीं इतने ही दूरी पे लगभग इस तरह से. दिस विल बी द सेंटर ऑफ कर्वेचर, दिस मच डिस्टेंस. सो अगर मैं एक कॉन्वेक्स मिरर में लाइट रेस को इस तरह से पैरेलली इंसिडेंट कराऊं लाइक दिस, ऐसा. सो इन दिस केस देखिए, क्योंकि ये क्या है, एक मिरर है, तो ये जो लाइट रेज इंसिडेंट हुई है ये मिरर के पीछे तो नहीं जा सकती, दे कांट गो बियॉन्ड द मिरर, मिरर को क्रॉस तो कर नहीं सकती. हेंस ये लाइट रेज ऐसा अपीयर होगा, ऐसा दिखेगा कि दीज लाइट रेज आर गेटिंग इंसिडेंट, गेटिंग फोकस्ड ऑन दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे गिरती हुई दिखाई देंगी. लेकिन एक्चुअल में क्या होगा, जब ये लाइट रेज यहां स्ट्राइक करेंगी सो दे विल गो इन दिस डायरेक्शन, इस तरह से ये लाइट रेज रिफ्लेक्ट हो जाएंगी पीछे की तरफ, समथिंग लाइक दिस. इस तरह से रिफ्लेक्शन होगा. नाउ क्या यहां पे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो नहीं होगा? नो, ऐसा नहीं है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन तो फॉलो होगा ही होगा. फॉर एग्जाम्पल इस मिरर में देखिए, यहां पे लाइट रे इंसिडेंट हो रही है और दिस इज द नॉर्मल रे, यह एक नॉर्मल है. तो यहां पे एंगल ऑफ इंसिडेंस इज दिस वन, यहां पे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इज दिस वन, एंड यू विल फाइंड कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बराबर मिलेंगे. बिकॉज इस मिरर का शेप ही ऐसा है, इसकी बनावट ऐसी है, इसकी बनावट इस तरह से है कि आप जब पैरेलली लाइट को स्ट्राइक कराएंगे, चाहे यहां पे स्ट्राइक कराएं या फिर यहां पे या फिर कहीं और पे, इस मिरर पे, पूरे मिरर पे कहीं पे भी पैरेलली स्ट्राइक कराएंगे, सो बिकॉज ऑफ इट्स शेप लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होगा और एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिलेशन, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कुछ इस तरह से बनेंगे सच दैट ऑल द लाइट रेज विल पास फ्रॉम दिस पॉइंट, इस पॉइंट से पास होती हुई दिखाई देंगी. और सेम इस मिरर के साथ भी है, ये ऐसा नहीं है कि मैं मेरे मन से बना रहा हूं कि ऐसा होगा, ये इट विल हैपन प्रैक्टिकली बिकॉज इसका शेप ऐसा है. ओके सेम चीज यहां पे भी आप देख सकेंगे दैट अगर मैं इस पॉइंट पे एक इस तरह से लाइन ड्रॉ कर दूं, दिस इज अ नॉर्मल रे, सो दिस विल बी द एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड दिस विल बी द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, यहां पे भी लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होगा और लाइट रेज रिफ्लेक्ट होंगी. ओके सो इस तरह से यहां पे लाइट रेज कॉन्वर्ज हो रही है, यहां पे लाइट रेज डाइवर्ज हो रही है. सो दिस इज द फर्स्ट रूल ऑफ इमेज फॉर्मेशन बाय अ स्फेरिकल मिरर. नाउ सेकेंड रूल सेज द लाइट रे पासिंग फ्रॉम फोकस और अपीयर टू बी पासिंग फ्रॉम फोकस और अपीयर टू बी पासिंग फ्रॉम फोकस विल become parallel to principal axis after reflection. This rule says that एक light ray जो कि principal जो कि focus से pass हो रही है या फिर ऐसा अपीयर हो रहा है कि वह फोकस से पास हो रही है, वह लाइट रे रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी. लेट अस अंडरस्टैंड दिस बाय डायग्राम, हम इसे डायग्रामेटिकली समझते हैं. लेट अस से दिस इज अ कॉनकेव मिरर, यह एक कॉनकेव मिरर है एंड दिस इज द प्रिंसिपल एक्सिस, समथिंग लाइक दिस, दिस इज द प्रिंसिपल एक्सिस. This is pole.
दिस इज फोकस. सो लेट अस से दिस डिस्टेंस एंड दिस, बिकॉज हम ऐसे मिरर्स की बात कर रहे हैं जिनका कर्वेचर कम है, सो ये रिलेशन हमेशा फॉलो होगा. फोकल लेंथ इज एग्जैक्टली हाफ ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर. इट मीन्स फोकस विल लाई एग्जैक्टली इन बिटवीन, मिड पॉइंट ऑफ सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल, उनके बिल्कुल बीचों बीच लाए करेगा. सो दिस रूल सेज अगर एक लाइट रे इस तरह से इस मिरर को स्ट्राइक करती है, दैट इस फोकस से पास होते हुए इस तरह से स्ट्राइक करती है, देन आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल बिकम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. ये इस तरह से एंटर होगी और इट विल गो लाइक दिस. अगेन यहां पे भी लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होगा. दिस विल बी द एंगल ऑफ इंसिडेंस, दिस विल बी द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. एंड यू विल फाइंड दैट यहां पे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होने के साथ साथ यह लाइट रे पैरेलल दिखाई देगी. ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज इसकी बनावट ऐसी है, इसका शेप ऐसा है कि फोकस से जब पास होगी सो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी. सो दिस इज समथिंग लाइक दिस, इस तरह से इसका अपीयरेंस होगा. यहां पे क्या हो रहा है? बिकॉज इट्स अ कॉनकेव लेंस, कॉनकेव मिरर, यहां पे एक्चुअल में फोकस से पास हो रही है. यहां पे लाइट रे आपको दिख रही है कि फोकस से जा रही है, लेकिन अगर हम एक इस तरह का कॉन्वेक्स मिरर ले लें, इस तरह का एक कॉन्वेक्स मिरर ले लें, लेट अस से दिस इज द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ दिस कॉन्वेक्स मिरर, यहां पे दिस इज पोल, दिस इज लेट से फोकस इतना, एंड सेम थिंग यहां पे सेंटर ऑफ कर्वेचर, दिस इज फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर. यहां पे लाइट रे एक्चुअल में नहीं होगा ऐसा कि फोकस पे जा रही है, यहां पे सिर्फ ऐसा दिखेगा कि लाइट रे जब इस मिरर पे स्ट्राइक कर रही है तो इट इज फोकस्ड, इट इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द फोकस. यह लाइट रे कुछ ऐसी आपको दिखाई देगी, कुछ इस तरह से, और यू विल फाइंड कि जब ये लाइट रे इस तरह से मूव कर रही है तो इसका डायरेक्शन कहां पे है? इसका डायरेक्शन फोकस की तरफ है. हो सकता है अगर ये मिरर नहीं होता, मिरर को अगर मैं बीच में से हटा दूं, देन दिस लाइट रे विल एग्जैक्टली स्ट्राइक फोकस, यह लाइट रे फोकस से पास हो जाएगी अगर मिरर को हटा दिया जाए, लेकिन अभी तो मिरर रखा हुआ है. सो एक लाइट रे जो कि अपीयर, विच इज अपीयर टू बी पासिंग फ्रॉम फोकस, जो कि लग रहा है कि फोकस से पास हो रही है, दिस लाइट रे विल बिकम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन. ये लाइट है इंसिडेंट रे की और दिस इज द रिफ्लेक्टेड रे. एंड यू विल फाइंड अगेन यहां पर भी जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है, दैट इज एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, यह लॉ फॉलो होगा. यहां पे भी इसकी बनावट इस तरह से है कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होने के साथ साथ यहां पे यह लाइट है पैरेलल हो जाएगी आफ्टर रिफ्लेक्शन, इस पैरेलल, इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी आफ्टर रिफ्लेक्शन. ओके, सो दिस इज द सेकेंड रूल फॉर द इमेज फॉर्मेशन बाय अ कर्व मिरर और अ स्फेरिकल मिरर. इसे नोट कर लीजिए, देन वी विल लर्न थर्ड रूल. नाउ लेट अस लर्न द थर्ड रूल ऑफ इमेज फॉर्मेशन. थर्ड रूल इज अ लाइट रे पासिंग फ्रॉम सेंटर ऑफ कर्वेचर और अपीयरिंग टू पास फ्रॉम सेंटर ऑफ कर्वेचर विल trace back its path. So third rule says एक light ray जो कि center of curvature से pass हो रही है, या फिर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वह center of curvature से pass हो रही है, that light ray will trace back its path. वह light ray अपने path को trace back कर लेगी,
वह अपने पाथ को वापस फॉलो करते हुए चले जाएगी आफ्टर रिफ्लेक्शन। आफ्टर रिफ्लेक्शन इस तरह से वह अपने पाथ को ट्रेस बैक कर लेगी। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दिस बाय डायग्राम। इसे हम डायग्राम की मदद से समझते हैं। दिस इज अ कॉनकेव लेंस, कॉनकेव मिरर। यह एक कॉनकेव मिरर है। इस कॉनकेव मिरर में दिस इज पोल, दिस इज फोकस एंड दिस इज लेट से सेंटर ऑफ कर्वेचर। सो इस तरह से यह मिरर बना हुआ है। नाउ इन दिस मिरर एक लाइट रे जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है लाइक दिस, इट इज गोइंग समथिंग लाइक दिस, और यह लाइट रे जाके इस मिरर को इस तरह से स्ट्राइक करती है। इट स्ट्राइक्स द मिरर लाइक दिस, ऐसा मूव करती है और इस मिरर को यहां पे स्ट्राइक करती है। देन अकॉर्डिंग टू दिस रूल दिस लाइट रे विल ट्रेस बैक इट्स पाथ। यह लाइट रे इसको इस तरह से टकरा के वापस लौट जाएगी, वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। ओके लाइक दिस। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसीलिए हो रहा है बिकॉज यह जो लाइट रे इस तरह से इस सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होके इस मिरर को स्ट्राइक कर रही है, दिस लाइट रे इज परपेंडिकुलर टू द मिरर। यह लाइट रे मिरर के परपेंडिकुलर है। व्हाई? बिकॉज देखिए ये सी क्या है, ये उस स्फीयर का सेंटर है जिसका ये मिरर टुकड़ा है, जिस मिरर जिस स्फीयर का ये मिरर एक पार्ट है। सो अगर मैं इस सेंटर से इस मिरर तक एक लाइन खींचूं, सो दैट लाइन विल बी रेडियस। वह लाइन कौन सी होगी? वह लाइन रेडियस होगा एंड दैट रेडियस इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द सर्कमफेरेंस और परपेंडिकुलर टू द सर्फेस ऑफ द स्फीयर। यू विल ऑब्जर्व दिस, आप ऐसा देखेंगे हमेशा, चाहे वो सर्कल हो या फिर स्फीयर हो, दोनों ही केसेस में रेडियस हमेशा सर्फेस के परपेंडिकुलर होता है। दैट्स वाई यहां पे जो इंसिडेंस हुआ, दिस इंसिडेंस इज एट जीरो डिग्रीज, बिकॉज आप यहां पे नॉर्मल अगर ड्रॉ करेंगे, सो नॉर्मल कैसे ड्रॉ होगा? नॉर्मल विल बी समथिंग लाइक दिस। सो द इंसिडेंट रे विल कोइंसाइड विद द नॉर्मल, यह नॉर्मल के साथ कोइंसाइड करेगी और कोइंसाइड करने के कारण एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो होगा। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो है तो ऑब्वियस सी बात है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो होगा, इसीलिए ये लाइट रे ऐसा स्ट्राइक करके वापस अपने पाथ पे लौट जाएगी। ओके एंड सेम थिंग अगर हम ऑब्जर्व करें फॉर अ कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर कुछ इस तरह से बनाते हैं, दिस इज अ कॉन्वेक्स मिरर, दिस इज अ कॉन्वेक्स मिरर। इस मिरर में प्रिंसिपल एक्सिस इज लाइक दिस, इस तरह से प्रिंसिपल एक्सिस। नाउ लेट अस से दिस इज पोल, दिस इज फोकस एंड द लेंथ दिस इज सी, दैट इज सेंटर ऑफ कर्वेचर। नाउ लेट अस अज्यूम कि एक लाइट रे कुछ इस तरह से इस मिरर को स्ट्राइक करती है, यहां पे ऐसा इंसिडेंस होती है लाइक दिस। इस लाइट रे के बारे में हम क्या कह सकते हैं? हमें ऐसा दिख रहा है कि इसका डायरेक्शन इज टुवर्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। अगर ये मिरर बीच में नहीं होता तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो जाती, इस पॉइंट से पास हो जाती, लेकिन अभी मिरर रखा है सो हम कहेंगे दैट इट इज अपियरिंग टू पास फ्रॉम सेंटर ऑफ कर्वेचर। ये सिर्फ दिख रहा है, प्रतीत हो रहा है और लेकिन एक्चुअल में नहीं हो रहा। सो दिस लाइट रे विल बी इंसिडेंट ऑन द सर्फेस ऑफ दिस कॉन्वेक्स मिरर और इंसिडेंस के बाद लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को फॉलो करते हुए दिस लाइट रे विल ट्रेस बैक इट्स पाथ और वापस ये इसी डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जाएगी। अगेन ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज दिस इज द सेंटर ऑफ द स्फीयर, जिसका ये मिरर एक टुकड़ा है, एक पार्ट है। सो सेंटर से ड्रॉ की गई लाइन जो कि इस स्फीयर की सरफेस तक है, दिस लाइन विल बी द रेडियस। यह लाइन क्या है? रेडियस, एंड रेडियस इज परपेंडिकुलर। सो यहां पे भी क्या होगा? जो परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करते हैं, जो नॉर्मल हम ड्रॉ करते हैं,
normal ray and incident ray will coincide. And due to this collapse or due to this overlapping, you will find angle of incidence is equals to 0 degrees, and that's why angle of reflection will also be 0 degrees according to the law of reflection. और इस कारणवश यह light ray वापस अपने path को trace back करती पीछे चली जाएगी. Okay, this is the rule. Next rule, so this is the third rule. So last rule, fourth rule is a light ray incident on pole will pass symmetrically after reflection. एक लाइट रे जो कि पोल पे इंसिडेंट हो रही है वह प्रिंसिपल एक्सिस के सिमेट्रिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगी. अ लाइट रे इंसिडेंट ऑन पोल विल पास सिमेट्रिकली आफ्टर रिफ्लेक्शन. इस लाइन का मतलब है इट इज सिमेट्रिकल टू प्रिंसिपल एक्सिस. दैट लाइट रे विल बी सिमेट्रिकल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. Now, what does this mean? Let us say यह एक concave mirror है. This is a concave mirror, and let's say this is the principal axis. For this principal axis, this is the pole. यह pole है. This is focus. और इतनी ही दूरी पे हम सेंटर ऑफ कर्वेचर को भी बना देते हैं. सो दिस लाइन सेज अगर एक लाइट रे इस तरह से पोल पे इंसिडेंस होती है लाइक दिस, इस तरह से अगर ये लाइट रे पोल पे इंसिडेंट है, सो इट विल पास सिमेट्रिकली आफ्टर रिफ्लेक्शन. ये लाइट रे बिल्कुल सिमेट्रिकली पास हो जाएगी. ये लाइट रे का कोई ऐसा नहीं है कि कोई रैंडम डायरेक्शन में पास होगी. इट्स बिकॉज C से लेके P तक जो CP डिस्टेंस है, दिस इज व्हाट, दिस इज द रेडियस ऑफ कर्वेचर. दिस रेडियस ऑफ कर्वेचर इज नॉर्मल टू द सरफेस. ये रेडियस ऑफ कर्वेचर कैसा है, इस मिरर के इस सरफेस पे नॉर्मल है. इट मींस दिस विल बी द एंगल ऑफ इंसिडेंस और यहां पे होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन. तो जब ये लाइट रे इस तरह से पास होगी, सो डेफिनेटली यू विल फाइंड, बिकॉज आपने देखा है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन में क्या होता है, जो लाइट रे इंसिडेंट होती है और जो लाइट रे रिफ्लेक्ट होती है, बोथ द लाइट रेज आर सिमेट्रिकल टू द नॉर्मल. वह दोनों लाइट रेज नॉर्मल के लिए सिमेट्रिकल होती हैं. जितने एंगल पे इंसिडेंट है उतने ही एंगल पे रिफ्लेक्शन है. सो सेम फिनोमिना यहां पे भी देखने को मिलेगा लाइक दिस. एंड व्हाट अबाउट द कॉन्वेक्स मिरर? अ कॉन्वेक्स मिरर विल लुक समथिंग लाइक दिस, कुछ ऐसा. This is a convex mirror, or this point is pole. You will find कि एक light ray जो कि इस तरह से incident हो रही है, it is incident like this, something like this, ऐसा टकरा रही है. This light ray will reflect like this, that is symmetrical to the principal axis. और यहां पर भी this will be the angle of incidence and this will be the angle of reflection. ऐसा इसीलिए हो रहा है बिकॉज दिस प्रिंसिपल एक्सिस इज एक्टिंग एज अ नॉर्मल. इस पॉइंट पे प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, नॉर्मल है. बिकॉज ये प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है, जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल को ज्वाइन करती है. सो दिस इज द रेडियस. रेडियस हमेशा नॉर्मल होता है. ओके, सो दीज आर द फोर लॉ, दीज आर द फोर रूल्स बेस्ड ऑन विच हम डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस बनाएंगे. हम यह सीखेंगे कि कर्व मिरर में इमेज फॉर्मेशन कैसा होता है, कर्व मिरर में इमेज का नेचर कैसा होता है, इमेज की पोजीशन, इमेज का साइज कैसा होता है. इन सभी चीजों को हम डिस्कस करेंगे इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, सो आप इसे नोट कर लीजिए.